अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ राजा सरोज सुहेब। वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ लाइफ एट City2। आज के शो में हम बात कर रहे हैं सोशल मीडिया स्टार्स, यूट्यूबर्स और इन्फ्लुएंसर्स के बारे में, जिन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को यूज़ करते हुए अपने लिए बहुत बड़ा नाम बना लिया है। सोशल मीडिया अब जदीद दौर की एक ऐसी चीज़ है जहाँ पर आप अपनी वीडियोज़ जो है, अपनी बात जो है वीडियोज़ के थ्रू वो कन्वे कर सकते हैं जिस तरीके से आप चाहते हैं। सहाफ़ती एतबार से भी बहुत सारे लोगों ने इसको अपना ज़रिया आमदन बना लिया है। बहुत सारे लोग जो हैं वो डिफरेंट सोशल इश्यूज़, पॉलिटिकल इश्यूज़, एंटरटेनमेंट टॉपिक्स पे बात करते हैं इन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे। आज के शो में हम यही एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि ये जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये जो यूट्यूबर्स हैं, ये किस तरीके से ये वीडियोज़ बनाते हैं और इनको जब रिस्पॉन्स मिलता है तो इस रिस्पॉन्स को आगे कैसे लेकर जाते हैं। इसके लिए आपको हमारे साथ रहना है क्योंकि आज हम एक्सप्लोर कर रहे हैं इस टॉपिक को इस शो के अंदर। स्टे विद अस। सोशल मीडिया पे स्टार बनने के लिए आपके नाम के आखिर में कोई बड़ा नाम मौजूद होना जरूरी नहीं है। पिछले कुछ सालों के अंदर दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स की तादाद में बेशतर इजाफा होता हुआ नजर आ रहा है। अभी हम ऐसे ही एक सोशल मीडिया के सितारे और जर्नलिस्ट अहमद सारिम से मिलने जा रहे हैं, जिन्होंने छोटी सी उम्र में बहुत सारे काम कर लिए हैं। So now I'm joined by Ahmed Sarym, who a lot of you would know. He's a young journalist, the youngest journalist in fact in Pakistan. Uske alawa bahut sare newspapers ke sath munsalik bhi hain, bahut sare newspapers ke liye likhte hain. Inke entertainment jo articles hote hain aur reviews jo hote hain wo kafi zyada pasand kiye jate hain. Aur iske alawa agar aap inko Instagram pe follow kare to aapko pata hoga ki inka jo social circle hai, it's you know larger than life. Anyway, thank you so much Ahmed for being here and being a part of the show. I want to ask you, when did you first start off as a journalist, aur aapko kaise realize hua that you know at this age I can become a journalist? Thank you so much for saying that, Sarosh. It means a lot. Thank you for being here. So I think it's actually, so I've always been, for as long as I can remember, I've been passionate about writing and cinema. Ye do cheeze hain jo matlab have always drew me in for literally for as long as I can remember. And lekin Pakistan mein aisa kuch nahi tha, so I've grown up on, let's say, Bollywood or Hollywood. You know, Hollywood, but not Pakistan. And right. So it was when I was 11 ki ek film aayi thi War ke naam se, Shan ki, right. And it completely changed the landscape of local Pakistani cinema. You were 11 when War came out? I was. Okay. And so I was always, I think somehow or the other, because my family was a part of the social scene in Islamabad, to uska yahan pe premiere hua tha Cine World mein. And I remember it very vividly because that's the first time I met the stars, right? Shan and Shimon Abbasi and a couple of other people, Imran Abbas and everyone. So wait, I have a question, right? Yeah. How did you meet them? Because if you're a normal person, you cannot just like go and, you know, no, because exactly. So, you know, it was a premiere, it was a screening that my dad was invited to. Alright, okay. Okay. But again, no nepotism whatsoever. See, he's not linked to the industry. Yeah. But I was there, premiere pe, and I just walk up to them saying, oh, I love the film and I want to talk to you about it. एंड बड़े रैंडम से सवाल थे कि वो आपकी गाड़ी कौन सी है, वार क्यों की आपने, वो कहते क्योंकि अच्छी लगी. तो लाइक यू नो सॉर्ट ऑफ वन लाइनर आंसर्स थे बिकॉज ऑफ कोर्स दे वांट रियली इंटरेस्टेड इन टॉकिंग टू एन 11 ईयर ओल्ड आइदर. बट दैट्स हाउ इट स्टार्टेड. आई क्रिएटेड दिस पेज फिज के नाम से, जो अभी भी इंस्टाग्राम फेसबुक पे है. इट्स नॉट एक्टिव एनी मोर अनफॉर्चुनेटली, बट आई जस्ट स्टार्टेड पुटिंग आउट स्टफ एंड वन थिंग लेड टू द अदर. एंड या Six years now. You're 16 years old. You've come a long way. You've done so many interviews by now. You've written so many articles. So, Ahmed Sarym, let's put it that way. You don't just write about entertainment. You write about other topics as well. So, I mean, I can imagine you were obviously this child who was at premiere pe. You met these amazing stars. After an interview, you realized you had the spark to become a journalist. But how does a child like you, because at the age of 11, obviously you're a child, you're still learning about the world and stuff, become so aware about the societal issues that they start writing on different social topics. So how did that come about? So basically, I think we jo aap kehte the spark thing, I didn't realize it. I just did what I wanted to. Like I said, mujhe cinema as a platform, as this medium of art, always appealed to me. And I think it still does in different avenues. I want to get into filmmaking, but I know that that's something that's always appealed to me. And I always felt that cinema had this power of changing mindsets. You know, you, because you walk into a cinema submitting yourself for 2 hours. Ek andhere mein kamre mein aap baith ke dekh rahe hain, and somehow or the other, even if it's a comedy film, you walk out feeling something or the other. You take home something. And so I think, again, it wasn't until I started writing for the news. I have to say this, it was 2016 ka end, and I found this mentor in the editor, Amna Haider Hassani,
जो कि इंस्टेप कैरेक्टर हैं. शी इज़ अ वेरी वेटरन जर्नलिस्ट एंड शी हेल्प्ड मी थिंक बियॉन्ड द फैक्ट दैट वो अच्छा फिल्में होती हैं. एंड सो दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड टॉकिंग टू पीपल एंड आर्टिस्ट अबाउट आर्ट, द क्राफ्ट ऑफ एक्टिंग, व्हाट इट टेक्स आउट ऑफ देम, इमोशनल एक्सपीरियंसेस. दैट्स व्हेन आई बिकेम मोर अवेयर ऑफ द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट कम्स विद इन्फ्लुएंस. दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड realizing how social media has impacted lives of everyone, you know, especially in the industry. You see these people being trolled, and so you realize what an epidemic this has become. And so that's when I started writing about rape, I started writing about child abuse, things that I felt extremely passionate about, because again us pe drama ban rahe the. So I felt like everyone is now more conscious about what they're putting out, and right. It's a good time to be a writer or be anyone actually. But I mean, coming to this point, like you said, अभी भी बहुत सारे television जो dramas बनते हैं, even हमारी films बहुत सारी बन रही हैं. Varna is a great example of that. यहाँ पे social issues के ऊपर बात की जाती है. I want to ask you कि entertainment के through कितना आप society पे इस तरीके से अच्छा effect डाल सकते हो, अगर आप इस तरह के issues को चाहे वो drama के through हो, चाहे वो music के through हो, चाहे वो cinema के through हो, promote करना चाहे. Again, so I feel like that's a very interesting question, क्योंकि आजकल यही I think everyone has jumped onto this bandwagon. हर कोई इन चीज़ों के बारे में बात करना चाह रहा है, which takes away from the sensitivity of the topic, because right. people don't actually feel stuff for victims or survivors. They're just talking about it because it sells, which is very unfortunate. But I feel like, I mean, what I've realized over the years is ki jo asal literature hota hai ya art hota hai wo preachy nahi hota. वो आपको ये सिखा नहीं रहा होता कि ओ ये करो, अच्छे इंसान बनो, प्लास्टिक बैग इस्तेमाल. It tells a story, like you said, but it narrates the story of life as it is, right. which is dark and raw and vulnerable and strong, and you know this entire arc of ups and downs. So do you think there's this sense of glorification jo is for produce or entertainment industry? I think of course there's glorification of things that are incredibly sensitive and edgy and dark, right. but at the same time I feel like Pakistan mein ab aise filmmakers or writers hain जो कि मतलब जिनको पता है इस रिस्पॉन्सिबिलिटी का और वो अच्छा काम प्रोड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं. फॉर इंस्टेंस देयर इज दिस मूवी केक और देयर इज दिस मूवी मोटरसाइकिल गर्ल. नाउ मोटरसाइकिल गर्ल इज एन अनअबैशड वुमेन एम्पावरमेंट मूवी अबाउट अ वुमन हु गोज टू हुंजा ऑन अ मोटर बाइक राइट एंड लिविंग हर लाइफ. बट इट्स अ स्टोरी ऑफ एन एक्चुअल वुमन, सो इट्स अ बायोपिक. सो इन नो वेयर इज इट सेइंग कि आप औरत हैं तो आप कुछ भी कर लें. इट्स जस्ट सेइंग कि again वो यही basically कह रहा है कि it's just a story, and if you take away something from it तो that's just you. And there's definitely a ripple effect of that, right? Of course. मैं अपने personally बल्कि life at city 2 पे हम लोगों ने एक ऐसी मतलब खातून का interview किया जिन्हें अपनी journey भावलपुर से all the way to northern areas पूरी की, और वो probably इस movie से भी inspire हुई होंगी और generally उन्हें decide किया ये. So there is definitely a sense of you know, an influence that media can actually have on people. But it's subliminal, right? वो ये नहीं कह रहे कि करो ये करो करो, because they're not forcing it down our throats, and that's what we need. We need actual art, real stories that are larger than life, that are aspirational, but at the same time not preachy. I use the word preachy because I think propaganda bhi kafi instill kiya jata hai filmon mein, with ISPR yeah. coming into play, with you telling you how armed forces are the way to go. I feel like it needs to be toned down a little, and right. we're doing that. This has been a good year for cinema. But your hopes are high ki inshallah aane wale saalon ke andar mazid industry jis tarike se grow kar rahi hai, hame acha content jo hai wo bhi produce karte hue nazar aayenge. Wo I want to ask you right now, abhi bhi disappointment bahut zyada hoti hai jab cinema mein jaakar aap Pakistani movies dekhte hain, unka structure jo hai wo bana hua us tarike se nazar nahi aa raha. Although recent times ke andar kuch is tarah ki movies nazar aayi hain जो आप कह सकते हैं कि वो एक प्रॉपर सिनेमैटिक स्ट्रक्चर पे बनी हुई है और उनको देख के भी मजा आता है, लेकिन ये जो एक सेंस ऑफ यू नो अंडरस्टैंडिंग है सिनेमा गोअर्स के बीच में कि आप अगर हॉलीवुड मूवी लगी है और लॉलीवुड लगी है तो आप हॉलीवुड को चूज कर लो, क्योंकि ऑब्वियसली इट्स अ ह्यूज इंडस्ट्री. व्हेन डू यू थिंक इट्स गोना बी अ टाइम फॉर आवर इंडस्ट्री, पाकिस्तानी इंडस्ट्री, टू एक्चुअली कम टू अ पॉइंट जहां पे एट लीस्ट वी विल बी लाइक व्हेन वी गो टू द सिनेमा दैट वी वॉच्ड अ गुड मूवी. ओके, सो थिंग्स आर चेंजिंग. So there's no justification for producing bad content. मतलब आप कर रहे हो, people will bash you for it. Because I do it myself. Writing yeah. doesn't cost that much. Exactly, right? Because I do it as well. I make sure that even if I'm not reviewing a film for a publication, मैं उस filmmaker से ज़रूर बात करके बताता हूँ कि ये बात गलत है, because I feel like we've missed out on a lot, right? क्योंकि जब cinema का decline हुआ था
80s mein after Punjabi cinema really took into place, came into place. So for about 2 decades, achha cinema nahi bana. So in the last 6 years that I have been a journalist, these 6 years have been monumental for cinema. Jo ke Hollywood ya Bollywood ne pata nahi centuries mein kiya hai, wo humne 6 saalon mein kiya hai. And again, you know, something you brought up ke Hollywood aur Pakistani movie lag rahi hoti hai ikatthe, to you choose the Hollywood movie. It's very interesting because abhi there's this movie called Superstar. Nahi. What's it? Quentin Tarantino ki, I just forgot the name. Oh, the Once Upon a Time in Hollywood. So of course everyone's looking forward to it. Is saal ki sabse badi Hollywood movie. I went to watch it the first day it came out. And I cinema aadha bhara hua tha, honestly. Right. And it was a good response. But then I came out and the next show was Superstar and it was sold out. Log intezaar karte. It was difficult for us to come out of the cinema because log line bana ke samne hai, darwaza hi khade the. So what you're and seeing is the trends are changing now. They are. People are actually preferring a Myra Khan film over a film by Leonardo DiCaprio, and that's huge. Because Pakistani people are now coming out to watch Pakistani cinema, and this has happened in 6 years. Sure. You know, Leonardo is one of the biggest stars in the world. Yeah. So 3 decades. Yeah, this is something. And I have to say this, like you said, hamari movies ab acha business bhi kama rahi hain, box office pe nazar aata hai, ab acha khasa apna revenue generate kar lete hain wo log. Mera ek aur sawal aapse ye hai ki aap jaise jo influencers hain, young influencers who are actually motivating, you're laughing at this right yeah, now, but the no, fact not is you're doing so much, which is really good. Thank you. So I want to know that, you know, people like you who have this power to, let's say, write something about something, talk about something, meet people, and then convey the message to the right authorities, jinke paas power hai ki wo actually koi change la sakte hain, chahe wo entertainment industry or otherwise. What responsibilities do you think you have on yourself being a journalist? I think, to be honest, honestly, if I don't like a film, I have to say it. If I'm asked to review it, I have to say it. I have to say why it's a bad movie. Tagil उस टाइम पे तो बुरा लगता है, बिकॉज यू नो ओवर द इयर्स आई हैव बिकम फ्रेंड्स विद लॉट ऑफ पीपल. मैंने लिटरली अपने दोस्तों की फिल्में बैश की हुई हैं, विच इज़ एंड देड कॉल मी अप सेइंग कि नहीं यार हमारे लिए कर देते. आई हैव बट ऑनेस्टली दैट्स द ओनली वे आई कैन बी ट्रू टू माई सेल्फ एंड ट्रू टू जिस तरह आप कह रहे हैं द रिस्पॉन्सिबिलिटी दैट आई हैव बीन बिस्टोर्ड अपॉन. सो इट्स सिंपली जस्ट दैट कि नहीं अच्छा लगता बोलो ताकि लोग सीखें बेहतर करें, और कर रहे हैं वैसे बेहतर. दैट्स द ओनली थिंग दैट्स मेकिंग मी हैप्पी, दैट इफ यू क्रिटिसाइज अ फिल्म, द नेक्स्ट फिल्म दे मेक इज एक्चुअली बेटर. So and it is having an effect, a good effect, which is the most important. I don't know if my reviews are doing that, but I know for a fact that people are actually sort of bettering themselves with each film that comes out. And that's something, because everyone's making an effort, everyone's working hard, and that's impressive. And yeah, that's what counts the most, that, you know, every voice in this society is very important. I think you're a great example of the fact that whatever you think about something, just, you know, say it the way it is. Don't try to quote it in a way that logo ko aap please kar lein. Jo facts hain unko us tarike se present karein. Sarym, I want to ask you, as somebody jinka itna aage future ab hai, you want to get into journalism, right? I'm doing journalism right now. I actually plan on getting into business and and filmmaking. It's sort of like the same thing. Yeah, right? The same industry, different parts. Yeah. House khol sakte hain, aap journalist ko hire kar sakte hain. Possibilities are endless. Editor of your own. Yeah. So I want to know that, what are your future plans besides this? Aap business mein jana chahte hain, aap filmmaking mein jana chahte hain. What do you want to do when you get into these industries? So I think I'm not entirely sure yet, to be honest. But I just got into A-levels, so I'm studying business and media dono pad raha hu, and I plan on getting a degree with business and minor in filmmaking as well. Because that's what I've always been passionate about, so I have a backup plan, because honestly, filmmaking, as passionate as I am about it, is incredibly erratic. You never know what will happen next. Ek film chalti hai, ek nahi chalti. So I think that I wanna balance out something that's financially viable and my passion of filmmaking. And so I'm also aware of the logistics of filmmaking, because I think paise aur sab kuch di, you have to be careful with that. So yeah, eventually be able to create cinema at one point in my life. That's wonderful. I think people like you, young people like you, have this vision jo ki aage jaakar apne mulk ke liye, because when you're going to invest in the cinema or, you know, business as well, aap apne mulk ke liye bahut kuch kar sakte hain, which is a great thing. So in the end, I want to know, what is your message to the young people who are watching this right now? I really have to say, I usually say this for people who are older in age, jo ke 70s cross kar chuke hote hain kuch,
But it also applies in your case. You're 16 years old. You started off at 11. MashaAllah, you've done so much so far. And I want to know, what is your message to people who think, bade honge, matlab, I'm bade to hain, 18 years cross karenge ya graduation karenge, uske baad jaakar kaam karna shuru karenge. What is your message to people to follow their passion? I think for everyone out there, no matter what age you are, there's no excuse for being a bad person. So just be mindful of what you say and what you do. Aapke har action ka consequence hota hai. People don't realize that. And I think just that. Just try to be more mindful of the society around you. Try to be a good person. Try to leave a lasting impact after you're dead. Because I plan on doing that. Yeah, right. I'm remembered as somebody who did something. And I think that's what everyone wants. Nahi, matlab, it's not... Absolutely. You want a sense of achievement in your life, right? Just live a good life while not coming at the cost of someone else's. So, yeah. Live your life and also follow your passion. I think that's what you're doing. And right now. Oh, of course. What though? Goes without saying. Absolutely. Thank you so much, Sai, for talking to me. Thank you so much. Thank you. Likewise. अब हम अपने दूसरे गेस्ट की तरफ जा रहे हैं. इन्होंने अपने करियर का आगाज सोशल मीडिया से किया और इसके बाद अब ये एक न्यूज़ चैनल के साथ भी मुंसलिक हैं. इनके दिलचस्प तबसरे सोशल मीडिया पे काफ़ी मकबूल हैं. इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि इनके फेसबुक पे 500,000 फॉलोअर्स हैं. आए चलते हैं और मखदूम शहाबुद्दीन से बात करते हैं. थैंक यू सो मच शहाब फॉर गिविंग अस द टाइम वंस अगेन. मैं हमेशा यही चाहता था कि हम इस टॉपिक पे बात करें और फाइनली यू कम ओवर हियर एंड वी कैन टॉक अबाउट इट. सो यू डिसाइड टू बिकम अ सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर अ फ्यू इयर्स अगो, राइट? थोड़ा सा उसके बारे में बताइएगा. व्हेन डिड दैट, यू नो, वाज द फर्स्ट टाइम दैट थॉट केम टू योर माइंड? आपने डिसाइड किया कि अब मैं जो है वीडियोज बनाना शुरू करूंगा, और जब आपने स्टार्ट किया तो हाउ इजी और डिफिकल्ट वाज इट? मैं इससे ज्यादा आसान लफ्ज़ों में हद साथी तौर पे मैं अपनी एंट्री समझता हूँ. इट वॉज नेवर इंटेंशनल. मैं पब्लिक स्पीकिंग और डिबेट्स वगैरह में बचपन से था. तो हुआ ये कि एक दिन मैं वैसे बैठा तो मैंने सोचा कि यार, मैंने एक पोइट्री का पीस पढ़ा इंटरनेट पे. मैंने कहा यार, उसमें वीडियो बन सकती है. कोई इक्विपमेंट नहीं था, उसमें वीडियो भी नहीं थी. खैर, आई रिकॉर्डेड अ वॉइस ओवर अपने मोबाइल फ़ोन पर और उसके साथ कुछ तस्वीरें लगाई, और कोई कॉन्सेप्ट नहीं था पेज का. मैंने अपनी प्रोफाइल पे अपलोड कर दी. तो अपलोड करके सो गया मैं. तो हमें तो आदत थी डीपी पे 200-300 लाइक हो जाए तो सेलिब्रेट करने की. तो सुबह तक इट वाज वायरल. सही. तो मैं बड़ा हैरान हुआ. तो उसके बाद इट गॉट एयर्ड ऑन अ फ्यू टीवी चैनल्स एज वेल. तो वहाँ से मुझे लगा कि शायद ये चीज़ की जा सकती है. तो इट वॉज अ काइंड ऑफ मोटिवेशन एज वेल. तो फिर आई स्टार्टेड अ प्लेटफॉर्म, मेरी आवाज़ सुनो. उसमें हम यही करते थे कि हम सोशल इशूज़ पे, या फिर वो इशूज़ जो इम्पोर्टेंस के हैं, नेशनली इंटरनेशनली जिनकी काफ़ी अहमियत है, उसके अलावा ऐसे इशूज़ जो कि पीस और हार्मनी को प्रमोट करने के लिए इन द सोसाइटी, तो इस तरह के इशूज़ पर मैं वीडियोस बनानी शुरू की. जो कि मैं समझता हूँ इनिशियली मेरा कोई इतना बड़ा सेटअप नहीं था, और मैं यही सजेस्ट भी करता होता हूँ हमेशा कि विद द पैसेज ऑफ टाइम हमारे पास 1.5-2 साल तक तो हमारी वीडियोज़ में हमारी शक्ल नहीं आती थी. इट वॉज़ प्योरली वॉइस ओवर और स्लाइड शो थी, right? और थोड़ा सा पीछे हल्का सा म्यूज़िक होता था. बट विद द पैसेज ऑफ टाइम जब रिस्पॉन्स आया, और इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि आप कभी भी ये नहीं सोच सकते कि मैं इस तरह की वीडियोज़ बनाऊँगा और 10 साल बाद भी आप वैसी बना रहे हैं. आप ऑडियंस रिएक्शन और आपकी जो ऑडियंस है बेसिकली, अब वही कॉन्ट्रीब्यूटर भी है, वही आपको डिक्टेट भी कर रही है आपने क्या बनाना है, और उसका रिस्पॉन्स ये फैसला करता है कि आपकी अगली वीडियो क्या हो. So let's talk about right now. अभी आपके कितने followers हैं? अभी on Facebook I have around 500,000, 5 लाख followers हैं. बाकी जगहों पे कम है क्योंकि मैंने कभी उन पर तवज्जो नहीं दी, जो कि मेरी गलती थी. और नए आने वालों को मैं हमेशा ये कहूँगा कि आप साइमल्टेनियसली पैरेलल सारे प्लेटफॉर्म्स चलाएं, उनके लिए स्पेसिफिक और 100% उनके लिए कॉन्टेंट बनाएं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप फेसबुक पर वीडियो बना रहे हैं तो उसे फेसबुक के लिए एडिट करें, बट इफ इट्स फॉर ट्विटर तो वो 2 मिनट 20 सेकंड का वर्जन उसका तैयार करें. Right. ट्विटर वीडियोस 2 मिनट 20 सेकंड की होती है. तो वीडियो एक ही है, पर उसके ना आप डिफरेंट तरीके से एडिट करके लगा सकते हैं. अभी मैं जो सोच रहा था, मैं ये भी सोच रहा था कि आई शुड एडिट अ सेपरेट वर्टिकल वीडियो विच शुड बी ओनली फॉर IGTV, इंस्टाग्राम की. ओह राइट. तो द सेम वीडियो शुड बी एडिटेड इन अ डिफरेंट वे सो दैट इट इज अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट्स ऑफ दैट प्लेटफॉर्म जिस पर वो रिलीज हो रही है. तो मैंने फेसबुक पे इनिशियली तवज्जो दी. मेरी सारी अटेंशन फेसबुक पे थी, और अभी भी मेरी ज़्यादातर जो रीच है वो फेसबुक पे है. ठीक है. तो आई वांट टू आस्क यू दिस क्वेश्चन, क्योंकि मैं जब सोशल मीडिया पे देख रहा होता हूँ,
यूजुअली इवन सोशल मीडिया की भी जो कुछ कंडीशंस और रूल्स हैं उनके अंदर यही नज़र आता है कि अगर आप एंटरटेनमेंट या जो इस तरह की चीज़ें उन पर बात करेंगे तो आपकी व्यूज़ भी ज़्यादा हैं, आपको पैसे भी ज़्यादा मिल सकते हैं और वो कॉन्ट्रोवर्शियल नहीं है मोस्ट इंपॉर्टेंटली. आप बात करते हैं सोशल इशूज़, पोलिटिकल इशूज़ पर जो कि वाकई काफ़ी कॉन्ट्रोवर्शियल हो जाते हैं, जिस तरह आपकी कोई ओपिनियन हो और कोई इससे एग्री ना कर सके. तो हाउ डू यू स्ट्राइक दैट बैलेंस कि आप लोगों के सेंटिमेंट्स को भी हर्ट ना करें और आपका ये जो एक करियर पाथ है जिसमें आप अपने ऑब्वियसली अनबायस्ड व्यूज़ देते हैं वो भी उसी तरीके से चलते रहें. और डू यू थिंक इट्स अ गुड एडवाइजेबल थिंग फॉर पीपल जो स्टार्ट ऑफ कर रहे हैं कि वो पॉलिटिक्स की तरफ भी आएँ, उस पर ही बात करें? बिल्कुल, पॉलिटिक्स पे बोलना, सोशल इशूज़ पे बोलना बहुत ज़रूरी है. और अगर आप व्लॉगिंग का कॉन्सेप्ट देखें, जिस तरह मैं पहले भी एक दफ़ा बात कर रहा था कि व्लॉगिंग इज़ वीडियो ब्लॉगिंग, लेकिन हमारे मुल्क में इसका ट्रेंड थोड़ा सा तब्दील हो गया, क्योंकि इनिशियली हमने कुछ ऐसे ब्लॉगर्स देखे जो कि बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, यानी मेरे पास अल्फाज नहीं उनकी तारीफ करने के लिए. लेकिन स्टार्ट कॉमेडी से हुआ था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, कॉमेडी से हुआ, फिर ट्रैवल ब्लॉगिंग की तरफ गया. तो अब हमने ट्रैवल ब्लॉगिंग को ही ब्लॉगिंग समझ लिया. लेकिन अगर आप असल में ब्लॉग्स को जाके, क्योंकि ब्लॉग इज़ अ वीडियो ब्लॉग, तो अगर आप ब्लॉग्स की परसेंटेज देखें तो उनमें ट्रैवल ब्लॉग्स कितने कम होंगे. असल जो व्यूअरशिप है, मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ, वो हमारी ही है. क्योंकि आप कैजुअली एक ट्रैवल ब्लॉग बनाएंगे, आप रोज़ ट्रैवल नहीं कर सकते. लेकिन इस फील्ड में दिन के चार इश्यूज भी हैं तो आप चार वीडियोस लगा सकते हैं. तो एक अद मोनेटाइज नहीं भी हुई, एक अद कंट्रोवर्शियल भी थी, फिर भी इनिशियली एट द एंड ऑफ द डे अगर आप पैसे के पॉइंट ऑफ व्यू से भी सोच रहे हैं तो कमाएँगे आप ज़्यादा. क्योंकि आप पाकिस्तान के डायनेमिक्स देख लें, हमारे यहाँ सेलिब्रिटी कौन है, हमारे यहाँ सेलिब्रिटी पॉलिटिशियंस हैं और जर्नलिस्ट. आपके जो न्यूज़ चैनल्स हैं वो इंटरनेट चैनल से ऊपर है रेटिंग, मुकाबला ही नहीं है. लेकिन इंडिया में ट्रेंड डिफरेंट है, इंडिया में बॉलीवुड वालों को बड़ा आइडियलाइज किया जाता है. तो ये थोड़ा सा डिफरेंस है, क्योंकि हमारे लिए अब, हमारे मुल्क के लिए भी अब एंटरटेनमेंट भी आपकी पॉलिटिक्स ही बन चुकी है. पॉलिटिक्स इज एंटरटेनमेंट, ड्रामे हमारे यहाँ ज़्यादा हैं, तो न्यूज़ चैनल ऑफर्स मोर ड्रामा देन एन एंटरटेनमेंट चैनल. सो इट वोंट बी रॉन्ग टू से कि आपका जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म था जहाँ पे आपने वीडियोस बनानी शुरू की, जहाँ पे आपने पॉलिटिक्स पे बात करनी शुरू की और सोशल इश्यूज पे, उसके थ्रू अब आप मेन स्ट्रीम मीडिया पे भी आ चुके हैं. योर न्यूज़ कास्टर एट हम न्यूज़, विच इज़ अ ग्रेट अचीवमेंट. व्हाट इज़ योर एज राइट नाउ? 24. तो 24 ईयर्स की एज पर आपने इतना कुछ अचीव कर लिया है. 24 का. राइट. सो हाउ डू यू सी दिस न्यू ट्रेंड ऑफ यंग पीपल कमिंग इन द फील्ड, आप जैसे लोग जो सोशल मीडिया पे इतनी सारी फॉलोइंग जो है वो बना लेते हैं, और आई एम श्योर कि जब आप बाहर जाएंगे और आप कोई भी बड़े से बड़े सहाफ़ी के साथ आपको कंपेयर कर लें, ज़्यादातर लोग आपको जानते होंगे, क्योंकि ये दौर ही ऐसा है कि यंगर जनरेशन जो है वो ज़्यादा इन्फॉर्म्ड है लोगों के बारे में. सो हाउ डू यू सी दैट दिस पॉइंट? इसलिए क्योंकि अगर आप अभी एक ट्रेंड देखें, आपके जितने मेन स्ट्रीम जर्नलिस्ट हैं जो कि बहुत ज़्यादा कमा रहे हैं, इतना कमा रहे हैं कि शायद यूट्यूब से हम 50 लोग मिल के उतना ना कमा सकें, लेकिन वो भी अपने ब्लॉग्स बना रहे हैं, दे आर मेंटेनिंग देयर यूट्यूब चैनल्स, वो अपना फेसबुक पे वीडियोस लगा रहे हैं. बहुत सारे लोग चैनल छोड़ के यूट्यूब पे आ रहे हैं. नहीं, वो तो नहीं, कहीं और शायद मिल नहीं रहा, रीजंस भी कुछ और हैं, हो सकता है. तो आई विल नॉट गेट इनटू दैट टॉपिक. लेकिन मसला ये है, टू स्टे रेलेवेंट, उन्हें भी अपनी एग्जिस्टेंस का डर लग चुका है. आपके जो जर्नलिस्ट टॉप नॉच एंकर्स हैं, उन्हें भी अपनी एग्जिस्टेंस का, या अपने उन्हें लग रहा है कि शायद अगर हम सोशल मीडिया पे रेलेवेंट हो गए तो हम यहाँ से भी रेलेवेंट हो जाएंगे. फॉर मी, आई नेवर अप्लाइड इन माई फर्स्ट न्यूज़ चैनल. तो आई रिसीव्ड एन ऑफर थ्रू सोशल मीडिया. आई वॉज एन इंजीनियरिंग स्टूडेंट एट दैट टाइम. तो कोई मेरा मीडिया का इरादा भी नहीं था. अच्छा, ये भी हो सकता है, ओके, ठीक है. लेकिन आई रिसीव्ड एन ऑफर बेस्ड ऑन माई सोशल मीडिया प्रोफाइल. तो मैं ज़ाती तौर पर हमेशा ये कहता होता हूँ कि यू हैव योर ओन फेसबुक, यू हैव द सेम ऐप विच आई एम यूजिंग. मुझे मार्क ज़करबर्ग ने कोई एक्स्ट्रा चीज़ नहीं दी हुई. आई हैव बिल्ट माई ऑडियंस, अपने जो फैन बेस है या फॉलोअर्स हैं वो उसी के थ्रू बिल्ड किए. सो एंड यू थिंक दैट एनीवन कैन डू दैट, अगर आप सही तरीके से और एक एंथुजियाज्म के साथ स्टार्ट करें? लगे रहे, क्योंकि शुरू में एक और मसला होता है, आप बड़ी मेहनत से एक वीडियो बनाते हैं, उसका रिस्पॉन्स ही नहीं आता. और ये इतनी अजीब दुनिया सोशल मीडिया की, जो आप वीडियो बिल्कुल बेदिली से बनाते हैं जिसपे आपका कोई टाइम नहीं इन्वेस्ट हुआ होता, वो वायरल हो जाती है. आप उसे देख के कहते हैं यार अगली वीडियो मैंने बड़ी मेहनत से बनानी, इससे भी अच्छी बनानी है, डबल टाइम लगाऊंगा, एडिटिंग भी अच्छी बनेगी, वो वायरल नहीं होता. सो वायरल किया, उस पर रिस्पॉन्स ही नहीं आता. तो आप कभी कभी डिसहार्ट हो जाते हैं, लेकिन वक्त लगता है. पर सोशल मीडिया भी हम ये कह सकते हैं ना कि जब आप इतनी सारी वीडियोस बनाते हैं और आपकी फॉलोइंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, एक टाइम के बाद शायद आपकी कुछ वीडियोस पे उस तरीके के व्यूज़ ना आए या लोग आपको उस तरीके से पसंद ना करें. हाउ मच डज इट अफेक्ट यू आपके नेक्स्ट काम के लिए? जैसे आपने बताया कंसिस्टेंट रहना चाहिए,
How important is that? देखिए सबसे important चीज़ मैं जिस तरह की चीज़ें कर रहा हूँ जो analysis based हैं current affairs को हम hit कर रहे हैं हम ऐसे मसाइल पे बात कर रहे हैं तो तनकीद बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि हम कोई entertainment वाली side पे बैठे नहीं हैं तो जब आप analysis देते हैं तो एक side को आप favor भी कर रहे होते हैं क्योंकि आप analyze कर रहे हैं situation neutral तो कोई भी नहीं है उस सिचुएशन में भी यानी कोई सही होगा तो कोई कम गलत होगा जब आप फैक्ट्स बयान करें तो ऑब्वियसली साइड लेंगे तो तंकीद होती है गालियां पड़ती हैं नीचे कमेंट्स आते हैं एक और हमारे मुल्क में ट्रेंड है मैं पीटीआई के हक में वीडियो बनाता हूं लोग कहते हैं कितने पैसे लिए इमरान खान से अगले दिन वो लोग कह रहे होते हैं जब पीटीआई के खिलाफ होती है द सेम पीपल हां भाई नवाज से कितने लिए तो हमारे एक ट्रेंड पहला तो ये है कि जिसने अपना व्यू दे दिया वो बेक गया सो हाउ डू यू हैंडल द ट्रोल्स एज़ वेल क्योंकि कभी कभार तो लोगों की सेंस भी नहीं बन रही होती जो कॉमेंट सेक्शन में होती है मुझे बहुत मजा आता है नंबर वन इसलिए कि उन्हीं की वजह से हमारी रीच है नंबर टू अगर मेरी कोई इनबॉक्स में बंदा आके मुझे ये मैसेज करके कहता है और बड़े घटिया अल्फाज इस्तेमाल करता है मैं इधर करूँगा नहीं कि उस इशू पे तो बड़ी बकवास कर रहे थे तीन दिन हो गए इस इशू पे क्यों नहीं बोल रहे तो आई कंसिडर दिस एज एन अचीवमेंट कि ये पागल तीन दिन से मेरी प्रोफाइल पर आएगा मेरा पेज विजिट करेगा एंड ही इज़ सर्चिंग फॉर माई कंटेंट कि शायद मैं इस इशू पर बोल रहा हूँ Yeah, that's a good way to look at it. Very so positive. In this field, I believe no one hates you. There are either people who love you or who love to hate you. Okay, very nice. All right, Shahab, in the end, logo ke liye, what is your message ya aap kya tarika? Because I know bahut saare log jo even main aaj jo apna pehla vlog bana raha hu aur bahut saare log idhar aana chahte hain apni videos banana chahte hain kabhi kabhi sharmate hain log ya unki reach nahi aati to wo disappoint ho jate hain what is your message to them kis tarike se wo start kare I know you're going to say camera uthaye aur start ho jaye it's not that easy right because I mean there's a lot of work that goes behind it so what is your message to those people sabse pehle apni aap है उसे थोड़ी सी उस पर रिसर्च कर ले आप देखें कि लोग कर क्या रहे हैं और फिर वो ना करें राइट सबसे इम्पॉर्टेंट नाइस फिर वो ना करें ठीक है क्योंकि अगर आप वही करेंगे जो मैं कर रहा हूँ और उसी तरह से करेंगे जो मैं कर रहा हूँ तो बिलीव मी मेरी आपसे बहुत ज़्यादा रीच है और मेरी जितनी रीच बनाते बनाते आपको दो साल लगेंगे जो मैं पढ़ने भी नहीं दूंगा राइट तो डू समथिंग यू आर कंपेटिटिव दैट वे ठीक है तो होता ही है ना कि आप वो इतनी वहाँ पे डेंसिटी होती है वो इस तरह से एक मोनोपोली बन चुकी होती है व्लॉगर्स की भी और इन सब की भी अगर आप देख लें किसी भी फील्ड में ये बनती है इट्स नेचुरल मैं इसे बुरा नहीं समझता लेकिन कंपटीशन के लिए हेल्दी भी है हाँ लेकिन आप इसे थोड़ा सा कुछ डिफरेंट करें रिसर्च करें क्या चल रहा है मार्केट में लेकिन थिंक ऑफ समथिंग कि ये नहीं कि 10 रेस्टोरेंट चल रहे हैं तो मैं 11 बीच में अपना ठोक दूँ सेम उसी मेन्यू के साथ सही अब लाए सही कुछ ना कुछ इंट्रोड्यूस जरूर करें बट डू समथिंग डिफरेंट व्हेन आई स्टार्टेड ऑफ माय वर्क मैंने यही देखा कि उस वक्त ट्रेंड था मीम्स का और वाइंस का राइट और इस तरह का हर गली मोहल्ले में आपको चार पांच मीम्स वाले पेज के एडमिन मिल जाते थे और दो तीन बंदे ऐसे मिलते थे जो वाइंस बनाते थे तो ये फनी वीडियोज का तो मैंने क्या किया मैंने बिल्कुल एक इंटायरली डिफरेंट अप्रोच लिया इस वक्त पर यह ट्रेंड नहीं था कि आप सोशल इशूज पर बात करें आप इन चीज़ों पर बात करें तो वो एक डिफरेंट अप्रोच थी आप ट्रेंड्स देखें और कभी कभी जो ट्रेंड्स हो उनसे बिल्कुल ऑपोजिट जाना भी काम कर जाए क्योंकि आपने ट्रेंड सेटर बन और अपनी पर्सनालिटी और आई थिंक जो एक चीज़ आप बहुत अच्छी फॉलो करते हैं वो ये कि आप अपना ब्रांड बिल्ड कर रहे हैं यू आर मेकिंग मखदूम शहाबुद्दीन द ब्रांड ऑफ योर सेल्फ सो योर मैसेज टू द पीपल इज द सेम राइट अपनी यूनिकनेस फाइंड करें और पर्सनल ब्रांडिंग पे भी ध्यान दें राइट इट्स नॉट जस्ट अ ब्रांड नेम योर नेम शुड बी द ब्रांड आप कोशिश करें अपने आप को अपनी मैनेजमेंट पे सोशल मीडिया मैनेजमेंट पॉलिसी इट शुड बी प्रोफेशनल आपका रिस्पॉन्स प्रोफेशनल होना चाहिए आपके पेज पे प्रोफेशनल कंटेंट होना चाहिए देख के ज़रा पता चले कि मैनेज कुछ अच्छा काम हो रहा कुछ अच्छा हो रहा है और कोई अकलमंद आदमी कर रहा है Wonderful. Thank you so much, Shahab, for talking to me once again. Thank you for inviting me. Inshallah, we'll keep talking to you. And you guys can follow him on his Facebook account, YouTube, Twitter, Instagram, everywhere. He's basically everywhere. Yeah. आज की तेज रफ्तार दुनिया में कन्वेंशनल मेथड से हट के नौजवान नस्ल ने सोशल मीडिया को अपना जरिया आमदन बना लिया है आने वाले सालों में यही उम्मीद की जा सकती है कि इसकी ग्रोथ में मजीद इजाफा होता हुआ नजर आएगा आज के एपिसोड में इतना ही अगली दफा तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़